अस्सलाम वालेकुम जी। शौक़ वही होता है जी जो अपना हो, इसीलिए अपना शौक़ आपके लिए आज ऐसी वीडियो लेकर आया है जी। सिंध की बहुत प्यारी नस्ल टांगरी नस्ल जी। सींग इसके इसकी नस्ल की जो है वो निशानदही करते हैं। बहुत खूबसूरत जानवर है जी टांगरी नस्ल, और कलर कॉम्बिनेशन बहुत प्यारा है जी। बड़ा खूबसूरत जानवर है जी। गले के नीचे झालर जो है वो इसकी खूबसूरती को मज़ीद इजाफ़ा देती है, और माशाल्लाह बहुत प्यारा जानवर है। मंडी का कैजुअल विज़िट जी अपने शौक़ पर इंशाल्लाह आपको करवाते रहेंगे, हमारे साथ रहिए।